ग्रेट वॉल ऑफ चाइना दुनिया की सबसे विशाल मानव निर्मित संरचनाओं में से एक है। इस दीवार का निर्माण लगभग 2200 साल पहले शुरू हुआ था। इसे किसी एक राजा या एक ही समय में नहीं बनाया गया। इसे बनाने में कई पीढ़ियां लग गईं। आज इसकी कुल लंबाई लगभग 21,196 किलोमीटर मानी जाती है। यह दीवार पहाड़ों, रेगिस्तानों और घने जंगलों से होकर गुजरती है। इसका मुख्य उद्देश्य दुश्मनों के आक्रमण से चीन की रक्षा करना था। लाखों मजदूरों, सैनिकों और कैदियों ने इसके निर्माण में योगदान दिया था। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।